Hello everyone, welcome back to Exam Cracker. Today I am going to discuss inflation and Phillips curve analysis. This is an important part of your macroeconomics and also important for qualifying UGC NEET and SLET examinations. Okay, so let's discuss about the Phillips curve analysis. So first of all, the Phillips curve was given by A.W. Phillips, and this Phillips curve shows that there exists an inverse relationship between rate of unemployment and rate of increase in nominal wages. So this Phillips curve analysis basically describes about the inverse relationship between the rate of unemployment and rate of increase in the nominal wages. So basically here speaking about the inverse relationship, that is why if the rate of unemployment increases, there is a chance that rate of nominal wages will decrease. Okay, so lower rate of unemployment is associated with the higher rate or inflation and vice versa. Okay, रीजन क्या दिया गया है? ड्यूरिंग बूम डिमांड फॉर लेबर इंक्रीजेस. सो बूम जब पीरियड होता है, एक्सपांशन पीरियड जब होगा, देन डिमांड फॉर लेबर इंक्रीजेस एंड ड्यू टू ग्रेटर बार्गेनिंग पावर ऑफ द ट्रेड यूनियन वेजेस इंक्रीजेस. ओके, सो फिलिप कर्व एनालिसिस ये है जो पीसी, दिस पीसी रिप्रेजेंट्स द फिलिप कर्व एनालिसिस. हियर अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज शोन एंड हियर रेट ऑफ चेंजेस इन द मनी वेजेस आर शोन. ओके, next important point is that Phillips curve derived the empirical relationship that when unemployment is high, rate of increase in money wages is low. Okay, next we'll discuss the important part, that is short run Phillips curve. So Phillips, A.W. Phillips ने जो दिया था वो basically describe करता है short run Phillips curve में. Okay, हम लोग जो next पार्ट है उसमें हम लोग लॉन्ग रन फिलिप कर्व जो है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे. ओके, सो द कर्व इज कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन व्हिच शोस दैट परसेंटेज चेंज इन मनी वेजेस राइजेस विद डिक्रीज इन द अनएम्प्लॉयमेंट रेट. सो ये जो शेप है SRPC, दैट इज शॉर्ट रन फिलिप्स कर्व का शेप जो है वो निगेटिवली स्लोप्ड है. क्यों? और कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन है. क्यों? बिकॉज it shows percentage change in money wages increases because of decrease in the unemployment rate. So money wages जो percentage है वो increase हुआ है and unemployment rate decrease हुआ है, and because of this negative relationship, this short run Phillips curve is in convex shape or negatively slope shape. Okay, this means that when wage rate is high, unemployment rate is low, and vice versa. When money wages rate is 2%, unemployment rate is 5%. So यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, when money wage rate is 2%, this one, then unemployment rate is 5%. When money wage rate is 6%, unemployment rate is 3%. Okay, basically these things are discussed in this part. So from this we can conclude, we can summarize like this. There is a trade-off between rate of money change in money wages and rate of unemployment. And during the low unemployment, money wage rate is high. If increase in money wage rate more than the increase in the labor productivity, price will rise and vice versa. So यहाँ पे inflation का क्या काम है कि if increase in money wages more than increase in the labor productivity जितना हुआ है उससे ज़्यादा अगर money wage rate increase हुआ, then there is a sense of price rise. Okay, and price does not rise if labor productivity increase at same rate as increase in the money wage rate. Labor productivity भी increase हुआ है at the same rate and increase in money wage का जो rate है वो भी same है, then क्या होगा? Price does not rise. Okay, and downward sloping PC is a short run Phillips curve, already हम लोगों ने बोला ही है. There is trade off in the short run between money wages and unemployment. And what is trade off? Trade off का meaning क्या है? It means two opposite situations. Price expectation are not adaptive and price expectation is static. Okay, so these are the points. These are the important points related to the Phillips curve analysis. Please keep in mind. Okay. Now we'll discuss Friedman's view on the long run Phillips curve. So अभी अभी हम लोगों ने short run Phillips curve discuss किया, अभी हम लोग discuss करेंगे what is long run Phillips curve and Friedman's का जो view है वो क्या है. Okay, so according to Friedman, Phillips curve analysis, it is
फिलिप कर्व इज अ शॉर्ट रन फेनोमेनन एंड दिस नॉट रिमेन द स्टेबल. सो जो अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है दैट फेनोमेनन वाज अ शॉर्ट रन फेनोमेनन एंड इट डज नॉट रिमेन स्टेबल. ये जो है वो कभी भी स्टेबल नहीं होगा. ओके, लॉन्ग रन में ये चेंजेस होगा. इट इज एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन व्हिच पुशेस द फिलिप कर्व इन द लॉन्ग रन. सो जो एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन है, लोग जो सोचते हैं कि कितना इन्फ्लेशन हो सकता है इन द नियर फ्यूचर, एंड दिस एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन बेसिकली पुश द फिलिप कर्व इन द लॉन्ग रन. एंड अकॉर्डिंग टू फ्रीडमैन फिलिप कर्व इज नॉट स्टैटिक. ओके, इन द लॉन्ग रन देयर इज नो ट्रेड ऑफ बिटवीन इन्फ्लेशन एंड अनएम्प्लॉयमेंट. सो पहले हम लोगों ने डिस्कस किया कि क्या था कि देयर इज अ ट्रेड ऑफ बिटवीन इन्फ्लेशन एंड अनएम्प्लॉयमेंट, बट फ्रीडमैन ने क्या बोला दैट देयर इज ए नो ट्रेड ऑफ बिटवीन फिलिप कर्व एंड अनएम्प्लॉयमेंट रेट. ओके, एंड बिकॉज ऑफ दिस रीजन फिलिप कर्व इज वर्टिकल शेप अकॉर्डिंग टू द फ्रीडमैन. सो आप लोग जो डिफरेंसेस है ये जो डिराइव करने के लिए ट्राई कीजिए. पहले हम लोगों ने डिस्कस किया फिलिप कर्व इज ए कन्वेक्स शेप निगेटिवली स्लोप कर्व दैट वाज ए शॉर्ट रन फिलिप कर्व, एंड फ्रीडमैन ने जो बोला वो था वर्टिकल शेप फिलिप कर्व एंड इट इज नॉट ए स्टैटिक फिलिप कर्व. ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इफ देयर इज डिफरेंस बिटवीन एक्सपेक्टेड एंड एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन देन डाउनवर्ड स्लोपिंग फिलिप कर्व ऑकर्स. सो इफ देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन एक्सपेक्टेड एंड एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन, हम लोगों ने जितना सोचा था कितना इन्फ्लेशन होगा और एक्चुअल जो इन्फ्लेशन हुआ है, ओके, एंड इन दोनों के बीच में अगर जो डिफरेंसेस है देन हम लोग डाउनवर्ड स्लोपिंग फिलिप कर्व मिलेगा. अगर एक्सपेक्टेड एंड एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन में कुछ डिफरेंस ही नहीं है देन फिलिप कर्व विल बी वर्टिकल. Okay, so these are the important points. Next important point, we'll like to discuss these things. So, in the long run, according to Friedman, Phillip curve is a vertical line at natural rate of unemployment. So, natural rate of unemployment, jo hum logon ne लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था और डिग्री में भी शायद आप लोगों को मिला था व्हाट इज नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. तो नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट में इन्फ्लेशन क्या होता है. ओके, सो ड्यूरिंग नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इन्फ्लेशन विल नाइदर इंक्रीज नॉर डिक्रीज. सो नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, जहाँ पे इन्फ्लेशन इंक्रीज भी नहीं होगा और डिक्रीज भी नहीं होगा, न्यूट्रल रहेगा, उसको हम लोग नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं. तो नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट भी और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है दैट इज एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन इज इक्वल टू एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन. ओके, सो फ्रीडमैन ने बोला कि इफ आवर एक्सपेक्टेशन अबाउट द इन्फ्लेशन एंड एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन इज द सेम, कहाँ होगा, इन नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. ओके, फ्रीडमैन एंड फ्लैप्स व्यू ऑन फिलिप कर्व शोज एज एक्सीलरेशन और एडाप्टिक एक्सपेक्टेशंस ऑफ हाइपोथेसिस. सो पीपल जो है, लोग क्या करते हैं, वो जो इन्फ्लेशन को एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतना इन्फ्लेशन होगा, इतना इन्फ्लेशन होगा, ऐसे वो लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं. एंड बिकॉज ऑफ द रीजन इन द लॉन्ग रन फिलिप कर्व इज अ वर्टिकल शेप एंड इन नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट बोथ एक्सपेक्टेड एंड एक्चुअल रेट आर सेम. ओके, द वर्टिकल लॉन्ग रन फिलिप कर्व रिलेटेड टू द स्टेडी रेट ऑफ इन्फ्लेशन. सो जो वर्टिकल शेप होगा फिलिप कर्व का, अगर वर्टिकल शेप होगा देन इट मींस देयर इज अ स्टेडी रेट ऑफ इन्फ्लेशन. ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इन एडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथेसिस एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन ऑलवेज लेग बिहाइंड द एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन. सो अकॉर्डिंग टू एडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथेसिस, एडेप्टिव एक्सपेक्टेशन हाइपोथेसिस ने क्या बोला था कि एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन ऑलवेज लेग बिहाइंड द एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन. जितना हम लोग सोचते हैं उससे कम, मतलब एक्चुअल रेट ऑफ इन्फ्लेशन अगर होगा, इन्फ्लेशन अगर होगा देन इट मीन्स देयर इज ए एडेप्टिव एक्सपेक्टेशन ऑफ हाइपोथेसिस. ओके, नेक्स्ट एक इम्पोर्टेंट पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे, नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है ये. This theory is known as non-accelerating inflation rate of unemployment. Natural rate of unemployment is also known as non-accelerating inflation rate of unemployment. NIRU, जिसको हम लोग बोलते हैं. कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा के आप लोग देख लीजिए, रिलेटेड टू द नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट क्वेश्चन आया ही है, ठीक है. सो NIRU theory was developed by Friedman and Phelps. Okay. When unemployment is below the natural rate, अगर unemployment rate natural rate से
नेचुरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट से कम होगा, ओके, देन देयर विल बी इन्फ्लेशन विल एक्सीलरेट, देन देयर इज अ इन्फ्लेशन होगा. व्हेन अनएम्प्लॉयमेंट इज अबोव द नेचुरल रेट, इन्फ्लेशन विल डिक्रीज, ओके, एंड व्हेन अनएम्प्लॉयमेंट इज इक्वल टू नेचुरल रेट, इन्फ्लेशन स्टेबल और नॉन एक्सीलरेटिंग. दैट इज व्हाई वी कॉल इट इज एज ए नॉन एक्सीलरेटिंग इन्फ्लेशन रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. क्यों बोलते हैं? बिकॉज एट दैट पॉइंट इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेड रेट, नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज इक्वल टू एक्चुअल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, एंड दैट इज व्हाई इट इज नोन एज नॉन एक्सीलरेटिंग इन्फ्लेशन रेट. ओके, नेक्स्ट वील डिस्कस अबाउट द टॉबिन्स व्यू ऑन द फिलिप कर्व. सो जेम्स टॉबिन इन हिज प्रेसिडेंशियल एड्रेस बिफोर द अमेरिकन इकोनॉमिक एसोसिएशन इन 1971 प्रोपोज ए कॉम्प्रोमाइज बिटवीन निगेटिवली स्लोपिंग एंड वर्टिकल फिलिप कर्व. ओके, सो जेम्स टॉबिन ने भी खुद का व्यूज दिया था 1971 में इन प्रेसिडेंशियल मीटिंग. ओके, एंड ही उसने कॉम्प्रोमाइज किया था, देख ही कॉम्प्रोमाइज बिटवीन निगेटिवली स्लोप एंड वर्टिकल फिलिप कर्व. सो उसने बोला कि निगेटिवली स्लोप जो हम लोगों ने पहले पहले डिस्कस किया था और वर्टिकल फिलिप कर्व दोनों को मिला के ये दिया था. ओके, सो अकॉर्डिंग टू टॉबिन्स फिलिप कर्व इज ए किंग शेप. सो फिलिप कर्व इज ए किंग शेप अकॉर्डिंग टू टॉबिन्स. ए पार्ट लाइक ए नॉर्मल फिलिप कर्व एंड रेस वर्टिकल एंड वर्टिकल एट क्रिटिकली लो अनएम्प्लॉयमेंट एंड हॉरिजॉन्टल एट अ हाई अनएम्प्लॉयमेंट अकॉर्डिंग टू टॉबिन्स. सो अनएम्प्लॉयमेंट रेट अगर बहुत ज़्यादा कम है देन देयर विल बी वर्टिकल फिलिप कर्व, एंड अनएम्प्लॉयमेंट रेट अगर ज़्यादा है देन देयर विल बी हॉरिजॉन्टल फिलिप कर्व. ओके, सो अकॉर्डिंग टू टॉबिन फिलिप कर्व इज ए किंग शेप. सो ये है जो ये किंग कर्व यहाँ पे जो है किंग कर्व फिलिप कर्व देखने के लिए मिला है, और इस ये भी यहाँ पे बोला है कि अकॉर्डिंग टू टॉबिन्स अनएम्प्लॉयमेंट जो रेट है, ओके, देन अगर हाई अनएम्प्लॉयमेंट रेट होगा देन फिलिप कर्व्स विल बी वर्टिकल. यहाँ पे हाई रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट में फिलिप कर्व जो है वो वर्टिकल होगा, अदरवाइज से निगेटिवली स्लोप्ड होगा. नाउ विल डिस्कस द सोलोस व्यूज ऑन फिलिप कर्व. सो अकॉर्डिंग टू सोलो फिलिप कर्व इज ए वर्टिकल एट पॉजिटिव रेट ऑफ इन्फ्लेशन एंड हॉरिजॉन्टल एट नेगेटिव रेट ऑफ इन्फ्लेशन. ओके, ये भी आप लोगों को याद रखने के लिए इम्पोर्टेंट है. अकॉर्डिंग टू सोलो, सोलो ने भी बोला कि फिलिप कर्व कैन बी वर्टिकल और कैन बी हॉरिजॉन्टल. ओके, नेक्स्ट विल डिस्कस द ओकुन्स लॉ. ये भी एग्जाम में आया था. सो ओकुन्स लॉ पर्टेन्स द रिलेशनशिप between the US economy's unemployment rate and its gross national product. So basically Ockham's law is related to US economy, US economy का जो unemployment rate है and gross national product है उसका relationship यहाँ पे draw किया था. Okay, and according to Ockham's it state that when unemployment falls by 1% GDP increases by the 3%. However, the law only holds true for US economy and only applies when the economy rate अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज 3% टू 7.5%. सो ओकुन्स ने बोला कि अगर यूएस इकोनॉमी का जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो ये 1% फॉल्स होगा देन देयर विल बी इंक्रीज इन द जीएनपी बाय द 3%. दिस इज बेसिकली द ओकुन्स लॉ एंड बेसिकली इट इज रिलेटेड टू द यूएस इकोनॉमी. ओके, नेक्स्ट ग्रेसम्स लॉ ऑफ मॉनिटरी थ्योरी सिस्टम. द लॉ इज नेम आफ्टर सर थॉमस ग्रेसम्स ए लीडिंग English business pay on financial advisor to Queen Elizabeth I. So Gresham's ne kya bola? If there are two forms of commodity money in circulation which are accepted by law as having similar face value, the more valuable commodity will gradually disappear from the circulation. So Gresham's ne kya bola ki agar इकोनॉमी में क्या होगा, टू फॉर्म्स ऑफ कमोडिटी मनी सर्कुलेट रहेगा, टू फॉर्म्स ऑफ मनी, फॉर एग्जांपल पेपर कॉइन्स और पेपर मनी को हम लोग लेते हैं और कॉइन्स को लेते हैं, देयर आर टू फॉर्म्स ऑफ मनी. ओके, अगर दोनों जो है जिसका फेस वैल्यू एक्सेप्टेड बाय द लॉ होता है, ओके, जो जिसका वैल्यू लॉ ने एक्सेप्ट कर लिया है, द मोर वैल्यूएबल कमोडिटी विल ग्रेजुअली डिसअपीयर. जिसका वैल्यू ज्यादा है सबसे वो डिसअपीयर होगा फ्रॉम द सर्कुलेशन. इसका मीनिंग यही है
कि हम लोगों ने एक फ्रेज अर्लियर डिस्कस किया था कि बैड मनी एंड गुड मनी, ओके, बैड मनी ड्राइव्स आउट द गुड मनी, ऐसा एक फ्रेज हम लोगों ने कभी कभी पढ़ते हैं, ठीक है। अगर दो ही कमोडिटी मनी होगा, पेपर मनी एंड कॉइन्स मनी, अगर जिसका जो वैल्यू है वो अगर बाय द लॉ सेम फेस वैल्यू होगा एंड बिकॉज ऑफ दिस जो गुड मनी है, गुड मनी जो है वो मार्केट से चला जाएगा, ठीक है। सो द नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी इज टू रिटेन द बेटर कॉइन्स एंड पास ऑन इन टू द सर्कुलेशन द कंपैरेटिवली ओल्ड एंड वर्न आउट कॉइन्स, ओके। सो यही है कि जो ज़्यादा वैल्यूएबल होगा वो मार्केट से चला जाएगा और जो कम वैल्यूएबल होगा वही मार्केट में रहेगा। दस इन इंडिया वी हैव 1 रुपी नोट्स एंड 1 रुपी कॉइन्स, बोथ आर फॉर्म्स ऑफ लीगली गुड मनी, येट द पब्लिक समटाइम्स प्रिफर वन फॉर्म ऑफ पार्टिकुलर डोमिनियन टू अनदर। सो इंडिया में भी 1 रुपी कॉइन्स का नोट्स भी है, कॉइन्स भी है, मगर कभी कभी क्या करता है पीपल जो है, किसी को कॉइन्स चाहिए होता है, किसी को नोट्स मनी चाहिए होता है, ठीक है। एंड जो मोर वेलेबल होता है वो ज़्यादा मार्केट से चला जाता है, ओके। सो दिस थिंग्स आर डिस्कस इन बेसिकली ग्रैसम्स लॉ, ओके। ये भी एग्जाम में आया था, आप ये लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए, ओके। सो दैट्स फॉर ऑल टुडे। इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन बिलो। एंड आप लोगों को अगर ऑनलाइन क्लासेस में एनरोल करना है, देन यू कैन कॉल अस इन द नंबर 6000575929, ओके। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।